तोता तोता और कबूतर अच्छे दोस्त थे। तोता हमेशा रंग बिरंगे पंखों पर घमंड करता, जबकि कबूतर शांत और सरल स्वभाव का था। एक दिन तेज बारिश आई, तोते के पंख भीग गए और वो उड़ नहीं सका। कबूतर ने उसे अपने पंखों से ढक लिया और पेड़ की खोखल में जगह दी। बारिश के बाद तोते ने शर्मिंदा होकर कहा, सच्ची खूबसूरती दिल में होती है, पंखों में नहीं। सीख, दिखावा नहीं, सच्चा दोस्त वही जो मुसीबत में काम आए।